Okay, in the last session we have seen what do we mean by terpenoids, physical properties. Then we have seen the classification of terpenes. We have seen the examples, terpenes and examples. We have also seen the types of volatile oil. Okay, occurrence of terpenoids. We have seen these points. We have seen the Chenopodium oil, eucalyptus oil. We have completed this. Then we have also seen caraway. We have also seen the cardamom. We have also seen the coriander. We have seen the lemon peel, bitter orange peel. So today we are going to see again another parts. We will take only 1 hour, and after that we will take the session in the evening also. So lemon peel means what? What are the synonyms? See, in the pharmacognosy, what is important from each and every drug? So its synonyms are important. After that, biological source is important. Then after that, chemical constituents are important. After that, their uses, adulterants. These are important. Most of the time they used to ask question on these points. Both sab kuch nahi padhne ka. Actually, everything is not required. So what are the synonyms of lemon peel? So lemon peel is also known as Cortex limonis or Fructus limonis. It is nothing but the outer part of its pericarp, that is a ripe or nearly ripe fruit. Or you can say it is nothing but peel. Peel means chilka. Lemon peel is outer part of pericarp of ripe or nearly ripe fruits of citrus limonis family Rutaceae. Family कौन सा है? Rutaceae. Okay. So, जितने भी citrus fruits होते हैं उसका family का क्या होता है? Rutaceae. It should contain not less than 2.5% of volatile oil. It is found in the India, cultivated in the Spain, Italy, California, Florida, Jamaica, Australia. In India, it is cultivated in these states: UP, Maharashtra, Karnataka, Uttar Madhya Pradesh, Punjab. Most of the time, they are not going to ask you this geographical source. Sometimes they can ask. Kabhi-kabhi question aata hai. Jaise GPAT 2019 mein question hai. What is the geographical source of pyrethrum? Pyrethrum ka geographical source pucha tha. Uska answer tha Sri Lanka. So sometimes they can ask question on geographical source also. So remember synonyms. Biological source, important points from cultivation collection parameters, chemical constituents are very, very important, and uses and adulterants. So lemon peel, what is synonyms? Cortex limonis, Fructus limonis. It is nothing but the outer peel of or outer part of pericarp of nearly ripe, fully ripened fruit of citrus limonis family Rutaceae. Should contain not less than 2.5% of volatile. Found in the India, cultivated in the Spain, Italy, California, Florida, Jamaica, Australia. It is produced in the Uttar Pradesh, Maharashtra, Karnataka, Madhya Pradesh and Punjab. So what is the main component? 2.224% volatile oil. So out of that, limonene is the 90% in that volatile oil. 2 to 4%. Usme bhi sabse main component hota hai limonene. Limonene is a 90%. Citral is a 4%. Along with that, geraniol, acetate and other constituents of peel are hesperidine. Hesperidine is nothing but a important, it is known as anti-fragility factor of your blood vessel. So blood vessel ka jo fragility hota hai, matlab normally blood vessel kya hota hai ki contraction relaxation rehta hai usme smooth muscle mein, blood vessel ki normally flexible hota hai blood vessel. But due to loss of flexibility of the blood vessel, what will happen? You are not able to control the blood pressure. Kabhi jis time pe aapka blood pressure badhna chahiye, us time pe badhta nahi hai. Jis time pe kam hona chahiye, kam nahi hota. So fragility, if there is loss of fragility of your blood vessel. Okay. And now there is one vitamin from this lemon peel. Okay, that is known as hesperidine or vitamin P. So it is known as anti-fragility factor. So it is a flavonoid. But remember, hesperidine is known as vitamin P. Along with that, limonene is 90% of lemon peel oil, citral 4%. Remember, hesperidine is known as vitamin P from lemon peel oil. So lemon peel mein se hi ye hesperidine isolate kiya jata hai, known as vitamin P. Along with that, calcium oxalate and bitter substances, these are the component. Then what are the uses of this lemon peel? So obviously it is used as a carminative stimulant, flavoring agent. In case of perfume, it is used for the extraction of pectin from pectin and volatile oil. So pectin is obtained from that lemon peel protein joint and a volatile oil. So you might have seen the lemon flavored syrups and all. So all that are nothing but the volatile oil of your lemon peel.
Now next one is orange pill. What do you mean by orange pill? So what is synonym? Okay, orange, cortex, fructus, orange, then sevili, orange. These are the synonyms. Sevili, orange. Synonyms याद रखो. उसके बाद में biological source. So orange pill is a dried, fresh outer part of pericarp of fruit known as a citrus aurantium. Citrus aurantium family Rutaceae. Aurantium family Rutaceae. Lemon peel as well as orange peel family Rutaceae. It should contain not less than 2.5% of should contain not less than again 2.5% of volatile oil. Commercially cultivated in the South, Spain, Caribbean island, USA, Morocco. In India it is grown in the Maharashtra, Karnataka, Andhra Pradesh, Punjab, West Bengal, Kashmir. Bitter orange peel. Chemical constituents and uses are the similar as like of chemical test. You have to add concentrated HCl on a thick portion of your thin section of your bitter orange peel. You will get a green color. Jo sweet orange hota hai aapka normally, usme ye taste negative hota hai. So this hydrochloric acid test is positive in case of bitter orange peel. Sweet orange mein ye nahi hota hai. Sweet orange apan khate hai, theek hai, oranges. So ye bitter orange apan khate nahi. You can see orange peel. Orange peel matlab chilka. Outer pericarp of outer part of pericarp fruit, citrus fruit. Citrus lemonis or citrus orantinis. Now this one is known as a nutmeg. Nutmeg marathi madhe yala jayfal mhanatat. Now nutmeg. Nutmeg means what? What are the synonym of nutmeg? Nutmeg is known as Maristica, Nux, Mostacha and or Jayfal. Marathi madhe yala jayfal mhanatat. Jayfal or Maristica or Nux, Mostacha. Nux, Mostacha. Remember, biological source kya hai? Dried kernels of seed. Kernel matlab wo part hota hai uska. ठीक है, सीड्स का पार्ट होता है. ट्रायल कर्नेल्स ऑफ सीड ऑफ द प्लांट नोन एज मारेस्टिका फ्रैग्रेंस. मारेस्टिका फ्रैग्रेंस फैमिली मारेस्टेसी. तो बायोलॉजिकल सोर्स से देखो मारेस्टिका फ्रैग्रेंस फैमिली मारेस्टेसी. शुड कंटेन नॉट लेस देन 5% नॉट लेस देन 5% वोलेटाइल ऑयल. नाउ इट इज कल्टिवेटेड इन द मोलक्को इन आइलैंड्स, इंडोनेशिया, कैरेबियन आइलैंड, ट्रॉपिकल कंट्रीज लाइक इंडिया. Mostly cultivated in the Kerala and Tamil Nadu states of India. Nutmeg. Nutmeg means what? Jayfal. It is a part of your condiments, spices. Cultivation collection means what? Well grown in the warm, humid climate. Jikta means warm climate. Hai. So where there is a warm climate, humid climate. So it is cultivated over there. It can be grown in the location from sea level having altitude up to 900 meter. Kind of soil required. Sandy loam soil, clay loam soil or red lateritic soil. Now this is cultivated by sowing the seeds. It should be allowed. Sowing the seeds. Vegetative propagation is also possible. Seeds are grown in the nursery bed. It takes 2 to 3 months for germination. 2 to 3 months lagta germination hoyla mhanje rop padar hoyla. Now after germination is transplanted into the field. After 16 to 18 months. Can be collected throughout the year but maximum from December to May. The fruits collection is December to May. Fruits are taken out of the kernel by natural or artificial means. Cultivation collection is not important in this case. Chemical constituents are important. So remember 5 to 16% volatile oil is there. So out of that myristicin 4 to 8% volatile oil constituent kaun hai? Jo volatile oil hota hai, wo hota hai 5 to 16%. उसमें भी 4 to 8% मारेस्टिसिन होता है, इलिमसिन होता है, सैफ्रोल होता है. सो 30% इसमें फैट होता है एंड दैट इज नोन एज नटमेग बटर. व्हेन नटमेग बटर एंड कंटेन ट्राई मायरिसिन. सो इसमें 5 to 16% होलेटाइल होता है. आउट ऑफ दैट 4 to 8% कंपोनेंट ऑफ होलेटाइल ऑयल दैट इज नथिंग बट द मायरिस्टिसिन एंड इलिमिसिन देन सैफ्रोल. ओके, सो 30% ये फ्रूट में फैट भी होता है. दैट फैट इज नोन एज नटमेग बटर एंड इट कंसिस्ट ऑफ मायरिसिन ट्राइमायरिसिन. नटमेग बटर में क्या होता है? ट्राइमायरिसिन. तो क्वेश्चन इसके ऊपर आता है. फैट आइसोलेटेड फ्रॉम नटमेग इज नोन एज नटमेग बटर व्हिच कंसिस्ट ऑफ ट्राइमायरिसिन. ओके, तो इसमें मेन कॉन्स्टेंट क्या है? होलेटाइल. उसका भी मेन कॉन्स्टेंट क्या है? मायरिस्टिसिन. दिस नटमेग हैज अ नार्कोटिक इफेक्ट एंड इट इज ड्यू टू मायरिस्टिसिन. क्वेश्चन नाइपर में आ चुका है.
That is narcotic effect of myristicin or narcotic effect of nutmeg is due to presence of this myristicin. That is methoxysaffron, है ना structure. ये myristicin जो होता है volatile oil में नटमक के, तो वो क्या करता है आपको नींद लाता है. So narcotic effect of this nutmeg is because of the myristicin. याद रखो, it is a very poisonous myristicin, poisonous. Uses क्या है इसके, same aromatic stimulant, carminative, flavoring agent. Nutmeg butter is known as a banda soap. Nutmeg butter को क्या बोलते हैं? Nutmeg butter को banda soap. Is used in the soap industry. Volatile oil from nutmeg is used to treat the rheumatism. ठीक है, जो जोड़ों का दर्द होता है आपका, उसको ट्रीटमेंट के लिए भी ये ऑयल यूज करते हैं, नटमेग ऑयल. नाउ नटमेग मेस, नटमेग मेस म्हणजे नटमेग हस्क, हस्क किंवा म्हणजे वर्सेस टर्फल असतं, टर्फल. मेस और एरियलस ऑफ नटमेग इज यूज्ड एज अ फ्लेवरिंग एजेंट इन द बिस्किट, बिस्कुट्स, पिकल्स, मीट, फिश प्रिपरेशन. यूजेस और एडल्टरेंट्स होता है उसमें दो, मारेस्टिका मलबारिका. एक एडल्टरेंट होता है मारेस्टिका मलबारिका, ओरिजिनल ड्रग क्या है, मारेस्टिका प्रेगनेंस. उसका अडल्टरेंट होता है मारेस्टिका मलबारिका, मलबार कोस्ट में फाउंड होता है. सो इट इज फाउंड इन द मलबार कोस्ट, सो दैट्स व्हाई मारेस्टिका मलबारिका. सो आल्सो फाउंड इन द एवरग्रीन फॉरेस्ट ऑफ कोकन एंड महाराष्ट्र एंड केरला. तो यहाँ पे मलबार कोस्ट होता है. डिवाइड ऑफ व्हाइट कलर, ओके, इसमें व्हाइट कलर नहीं है. मारेस्टिका, मारेस्टिका अर्जेंटिया, ओके, मारेस्टिका अर्जेंटिया. सो द सेकंड अडल्टरेंट मारेस्टिका अर्जेंटिया व्हिच इज एक्रिड इन टेस्ट. ये थोड़ा सा एक्रिड होता है, मतलब एक्रिड टेस्ट मतलब क्या, जैसे आपका इमली खाने के बाद में जो टेस्ट आता है उसको बोलते हैं एक्रिड टेस्ट. देन मारेस्टिका, ओके, बेडुमेई, ओके, मारेस्टिका बेडुमेई. देर आर थ्री अडल्टरेंट, देर आर फोर अडल्टरेंट, वे नॉट थ्री ओनली, देर आर फोर अडल्टरेंट. सो फर्स्ट वन इज द मारेस्टिका मलबारिका, सेकंड वन इज द मारेस्टिका अर्जेंटिया, मारेस्टिका बेडुमेई एंड मारेस्टिका एटेन्युएटा. मारेस्टिका एटेन्युएटा, दीज आर द फोर अडल्टरेंट्स. सो ओरिजिनल ड्रग जो है दैट इज नोन एज अ मारेस्टिका प्रेगनेंस, फैमिली मारेस्टेसी. सो दिस ड्रग कैन बी आइडेंटिफाइड बाय दिस ड्रग, दिस फोर स्पेसिस. उसके आइडेंटिफिकेशन के लिए भी टेस्ट रहते हैं, दैट इज नॉट इम्पोर्टेंट. इवन उसका अडल्टरेंट भी इम्पोर्टेंट नहीं, इसमें से केमिकल कॉन्स्टेंट्स, बायोलॉजिकल सोर्स. नेक्स्ट ड्रग इज नथिंग बट द सिनामन. वी हैव ऑलरेडी सीन दिस सिनामन, आई एम रिपीटिंग इट. सिनोनिम क्या है, सिनामन बार, कालमी दालचीनी और साइलॉन सिनामन. कालमी दालचीनी और साइलॉन सिनामन. सो इट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ यूर स्पाइसेस. डेली आप जो यूज करते हो स्पाइसेस, उसमें सिनेमन बार्क यूज करते हो. सो वट इज द बायोलॉजिकल सोर्स, इट इज अ ड्राइड इनर बार्क. या तो क्या है, इनर बार्क है, इट इज अ ड्राइड इनर बार्क ऑफ शूट ऑफ द ट्री नोन एज अ सिनेमोनम ज़ाइलेनिकम. इज फैमिली लाउरेसी. याद रखो सोर्स, इनर बार्क ऑफ शूट ऑफ द प्लांट सिनेमोनम ज़ाइलेनिकम फैमिली लाउरेसी. इट शुड कंटेन नॉट लेस देन 1% ऑफ वोलेटाइल ऑयल. इट इज अ एवरग्रीन ट्री, एवरग्रीन ट्री, सदाहरित झाड़ है. ट्रॉपिकल एरियाज ऑफ, ट्रॉपिकल एरिया, नेटिव टू श्रीलंका, मलबार कोस्ट ऑफ इंडिया. मतलब आपका जो केरला, जो आंध्र प्रदेश हो गए, गोवा, कोकन रीजन जो है उसमें ये आएगा प्लांट. इट इज एवरग्रीन प्लांट, नेटिव टू श्रीलंका एंड मलबार कोस्ट ऑफ इंडिया. इट इज फाउंड इन द, ऑल्सो फाउंड इन द जमाइका, ब्राजील. मोस्ट ऑफ द वर्ल्ड्स रिक्वायरमेंट ऑफ दिस सिनेमन इज प्रोवाइडेड बाय श्रीलंका. मोस्टली श्रीलंका से ही सबको ये सिनेमन बार्क एक्सपोर्ट होता है. एंड हेंस ट्रू सिनेमन बार्क इज नोन एज श्रीलंकन सिनेमन, श्रीलंका सिनेमन. कल्टिवेशन कलेक्शन के लिए क्या पॉइंट्स है, इट इज अ क्रॉप ऑफ ट्रॉपिकल कंट्रीज, नीड्स अ सैंडी और सिलिकॉनस सॉइल. ठीक है, सिलिकॉन जिसमें ज्यादा है वैसे सॉइल. विद एडमिक्सचर ऑफ ह्यूमस, अल्टीट्यूड कितना चाहिए, 800 टू 1000 मीटर. रेनफॉल 250 सेंटीमीटर. सीड्स आर सोन इन द नर्सरी बेड फर्स्ट इन द जून जुलाई मंथ ऑफ ईयर. इट टेक्स 20 डेज फॉर जर्मिनेशन. 20 दिन में उसको जर्मिनेशन हो जाएगा. एंड आफ्टर 10 टू 12 मंथ्स, एक साल का पौधा जो है वो बाद में आपको फील्ड में लगाना है. सो आफ्टर 10 टू 12 मंथ्स द सीडलिंग्स आर ट्रांसप्लांटेड इनटू अक्टूबर नवंबर मंथ ऑफ ईयर, दैट इज इन अ रेनी सीजन, एट अ डिस्टेंस ऑफ 2 मीटर्स. देन ट्रीज आर अलाउड टू ग्रो अप टू यूनिफॉर्म ब्राउन कॉर्क परमिशन. जो आउटर आउटर जो ये होता है बार्क होता है, सो यू हैव टू ऑब्जर्व दैट आउटर बार्क. सो व्हेन द ट्री विल हैव अ यूनिफॉर्म ब्राउन कॉर्क फॉर्मेशन, ब्राउन कलर झाली तर समजून घ्यायचं आता एक प्लांट काढायला लागला. सो हार्वेस्टिंग इज डन इन द रेनी सीजन, बिकॉज इन द रेनी सीजन बिकॉज ऑफ द वेटिंग ऑफ दॅट बार्क इट इज इझी टू पील आउट. तर ते बार्क म्हणजे साल ओढायला सोपं असतं ते. सो इट इज अ इझी टू पील आउट फ्रॉम द शूट.
So by making a vertical and longitudinal incision to the bark, the peel is peeled off. Peel is take the bark is allowed to ferment. तो जो बार्क जो निकला है तो वो शेड में आपको उसको सुखाना है. इट इज अलाउड टू फर्मेंट फॉर 24 आवर्स व्हिच रिजल्ट इन द लूजनिंग ऑफ कॉर्टेक्स बार्क एंड कॉर्टेक्स. जो आउटर पार्ट होता है बार्क का वो ऑटोमेटिकली लूज होके गिर जाए. नाउ इनर पार्ट रहेगा दैट इज नथिंग बट योर सिनेमन बार्क. ड्यू टू रिमूवल ऑफ आउटर बार्क एंड ड्यू टू ड्राइंग फोल्डेड इन टू सिंपल फोल्डिंग और कंपाउंड फोल्डिंग. सो सिंपल फोल्डिंग इज नोन एज क्विल. सिंपली अगर वो टर्न होके राउंड शेप का बनता है ठीक है उसको बोलते हैं क्विल. एंड अगर वो ऐसे ही क्विल एक में क्या अटक जाते हैं तो उसको बोलते हैं कंपाउंड. माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टर में आता है उसका कॉर्क एंड प्राइमरी कॉर्टेक्स आर एब्सेंट बिकॉज इट इज अ इनर बार्क. अगर वो पूरा बार्क होता है तो उसमें कॉर्क एंड कॉर्टेक्स आता है बट ये इनर बार्क है तो कॉर्क एंड कॉर्टेक्स आर एब्सेंट. क्लेंगामेटस पेरिसाइकल इज प्रोमिनेंट. सेक्रेटरी कैविटीज कंटेनिंग होलीडाइल ऑयल कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल इन पैरेंकाइमेटिक सेल. टाच ग्रेन्स आर प्रेजेंट इन द कॉर्टिकल पैरेंकाइमा एंड मेडुलर एरियाज. देन केमिकल कॉन्स्टेंट में आएगा आपको होलीडाइल ऑयल 0.521% होलीडाइल ऑयल. देन 1.2% उसमें टैनिन भी आता है. टैनिन सॉर्ट ऑफ दैट टैनिन आर नथिंग बट द टाइप ऑफ टैनिन फ्लोबा टैनिन. कैल्शियम ऑक्सलेट स्टार्च इज प्रेजेंट. स्वीट सब्सटेंस इन दिस सिनेमन बार्क इज नथिंग बट द मैनिटोल. सिनेमन ऑयल कंस्ट ऑफ मेन टू कॉम्पोनेंट. फर्स्ट वन इज सिनेमाल्डिहाइड 60-70% सिनेमाल्डिहाइड 5-10% यूजेनॉल. देन बेंजाल्डिहाइड इज ऑल्सो देयर. क्यूमिनाल्डिहाइड इज देयर. एलेंड्रीन एंड पाइनिन. सिनेमन में सबसे ज्यादा क्या होता है सिनेमन ऑयल में 60-70% सिनेमाल्डिहाइड एंड 5-10% यूजेनॉल. ये याद. यूजेस क्या है अगेन वही कार्मेनेटिव स्टोमेटिक एस्ट्रिंजेंट लेवरिंग एजेंट एंटीसेप्टिक. कमर्शियलिटी इज यूज एज अ कॉन्डिमेंट. कॉन्डिमेंट मतलब क्या आपका जो स्पाइसेस होता है कॉन्डिमेंट एंड स्पाइसेस. सो यूज इन द प्रिपरेशन ऑफ कैंडीज एंड डेंटिफाइसेस. कैंडीज में भी ये फ्लेवरिंग एजेंट यूज करते हैं. केमिकल टेस्ट क्या है उसका. यू हैव टू टेक अ वोलेटाइल ऑयल ए ड्रॉप ऑफ वोलेटाइल ऑयल और वोलेटाइल ऑयल 2-3 ml 2 or 2 ml वोलेटाइल ऑयल प्लस ए ड्रॉप ऑफ फेरिक क्लोराइड. यू विल गेट अ green color that is produced due to presence of cinnamaldehyde jo hai that will give you brown color and eugenol jo hai that will give you blue color and the resultant color of your mixture that will be pale green color. theek hai. oil mein kya hota hai ki do part hote hai cinnamaldehyde and eugenol. cinnamaldehyde perichloride ke sath mein deta hai aapka brown color and eugenol jo hai wo deta hai blue color. dono ka mixture jo hai ब्राउन एंड ब्लू कलर का तो दैट्स व्हाई पेल ग्रीन कलर इज प्रोड्यूस्ड. इन केस ऑफ केसियर सिनेमन यूजेनॉल इज एब्सेंट. ओके एंड दैट्स व्हाई इट इज प्रोड्यूसेस ब्राउन कलर. अल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट ऑफ बार्क 1 gram. ओके अल्कोहलिक एक्सट्रैक्ट ऑफ बार्क और 1 ml ऑफ होलीडे ऑयल. यू हैव टू ट्रीट विद द पिनोलाइट्रेजोन. इट विल फॉर्म अ रेड कलर्ड पिनोलाइट्रेजोन एंड सिनेमिक एल्डिहाइड सब्स्टिट्यूट्स एंड एडल्टरेंट्स. में सब्स्टिट्यूट क्या है फर्स्ट वन आता है जंगल सिनेमन. देन सेकंड वन आता है सिनेमन चिप्स. थर्ड वन जो आता है दैट इज साइगोन सिनेमन. फोर्थ वन जावा सिनेमन इज अ केसिया सिनेमन और इट इज नोन एज चाइनीज सिनेमन. जंगल सिनेमन क्या है. जंगल सिनेमन मीन्स उसके वर्ड में है. जंगल सिनेमन मीन्स द सिनेमन बार्क ऑब्टेन फ्रॉम वाइल्डली ग्रोन ट्रीज. जो वाइल्ड होता है जो ऑलरेडी नेचर में है उसमें से अगर सिनेमन बार्क ऑब्टेन किया तो उसको बोलेंगे जंगल सिनेमन. एंड इट हैज अ लेस वोलेटाइल ऑयल एंड दैट्स व्हाई इट इज यूज्ड एज अ सब्स्टिट्यूट और एडल्टरेंट फॉर ओरिजिनल ड्रग क्या है सिनेमोनम ज़ाइलेनिकम. तो जंगल सिनेमन ऑब्टेन फ्रॉम वाइल्डली ग्रोन ट्रीज व्हिच इज डार्क इन कलर एंड लेस एरोमेटिक ओरिजिनल. इट हैज अ लिटिल बिट बिटर टेस्ट. सिनेमन चिप्स क्या होता है. सिनेमन चिप्स दैट इज नथिंग बट द पीसेस ऑफ अनट्रिम्ड बार्क. अनट्रिम्ड बार्क मतलब क्या कि जो आउटर कॉर्टेक्स है वो रिमूव होना चाहिए नॉर्मली. अनट्रिम्ड बार्क ऑफ दैट सिनेमन इज यूज्ड सो इट विल हैव कॉर्क एंड कॉर्टेक्स. सो दैट्स व्हाई इट कैन बी डिस्टिंग्विश्ड बाय presence of abundant cork cells. Saigon cinnamon jo hai it is obtained from Cinnamomum lauri. It is exported from the port of Saigon. That's why it is known as Saigon cinnamon. It is grown in the China, Japan. Cherries brown in the color with light patches and sweet taste. That is Saigon cinnamon. Java cinnamon kya hai. Cinnamomum obtained from Cinnamomum burmani. Bark is less aromatic and pound the form of double quill.
आपका जो ओरिजिनल डग है सिनेमन जालिनकम, दैट इज फाउंड इन द कंपाउंड क्विल, ओके। उसमें बहुत सारे क्विल आता है और अंदर छोटे छोटे क्विल बड़े क्विल में जाके बैठता है, सो दैट इज अ कंपाउंड क्विल। नाउ केसिया सिनेमन और चाइनीज सिनेमन ऑब्टेन फ्रॉम, इट इज अ बार्क ऑब्टेन फ्रॉम सिनेमोनम केसिया एंड दैट इज फ्रॉम चाइना एंड कोचिन। दीज आर द एडल्टरेंट फॉर सिनेमन। यू हैव टू रिमेंबर, क्वेश्चन आ सकता है कि वन ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ एडल्टरेंट फॉर सिनेमन। और नेक्स्ट वन इज केसिया सिनेमन, सिनोनिम क्या है उसका, केसिया बार्क और चाइनीज सिनेमन। क्वेश्चन नाइपर में आता है, व्हाट इज चाइनीज सिनेमन, केसिया सिनेमन इज चाइनीज सिनेमन। सिनेमन जायलेनिकम इज अ इंडियन मेन वैरायटी। बायोलॉजिकल सोर्स क्या है उसका, ड्राइड स्टीम बार्क ऑफ सिनेमोनम केसिया फैमिली लाउरेसी। इट्स ओन कंटेन नॉट लेस देन 1% ऑफ वोलेटाइल ऑयल फाउंड इन चाइना म्यांमार एंड श्रीलंका। केमिकल उसका एक माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टरिस्टिक होता है, एसिकुलर कैल्शियम ऑक्सलेट क्रिस्टल, सम क्वार्क सेल एंड लिग्निफाइड। लिग्निफाइड मतलब उसमें लिग्निन होता है, दैट विल गिव यू पिंक कलर विद द फ्लोरोगेसोल एंड एसिल। मेडुलरी रेज आर देयर मल्टीसीडेट पेरेंकाइम पेरिसाइक्लिक रीजन। देन केमिकल कॉन्स्टेंट क्या है इसमें, 85% सिनेमाल्डिहाइड होता है एंड स्मॉल अमाउंट ऑफ यूजेनॉल। यूजेनॉल बहुत ही स्मॉल अमाउंट में होता है, बट ओरिजिनल ड्रग जो है केसी सिनेमोनम जायलेनिकम उसमें भी 5% यूजेनॉल। देन कॉमेरिन इज ऑल्सो प्रेजेंट इन द सिनेमन बार्क। कॉमेरिन जो है दैट इज प्रेजेंट इन द केसिया बार्क, नॉट प्रेजेंट इन द ओरिजिनल सिनेमन बार्क। कॉमेरिन केसिया में होता है। तो यू कैन इजिली यहाँ पे ऐसे कुछ सिनेमन के अक्रॉप होता है सिनेमन को, ठीक है। जो पार्ट दिख रहा है आपको इसमें का पिल निकला है, मतलब आउटर कवरिंग दैट इज साल, सो बार्क हैज बीन रिमूव्ड, सो बाय पिलिंग सिनेमन प्लांट विल लुक लाइक दिस। गार्लिक, गार्लिक सबको मालूम है गार्लिक क्या है, लहसुन। सो इट इज नोन एज गार्लिक एलियम और लहसुन। एलिजिबल सोर्स क्या है इसका, ड्राइड इट कंसिस्ट ऑफ बल्ब्स ऑफ प्लांट नोन एज अलाइवम सटाइवम। जो बल्ब होता है नीचे अलाइवम सटाइवम, इट कंसिस्ट ऑफ बल्ब्स ऑफ प्लांट नोन एज अलाइवम सटाइवम फैमिली लिलियसी। अलाइवम सटाइवम फैमिली लिलियसी, तो ऑनियन का फैमिली भी लिलियसी ही होता है, ठीक है। इट कंसिस्ट ऑफ बल्ब ऑफ प्लांट नोन एज अलाइवम सटाइवम फैमिली लिलियसी, कल्टिवेटेड इन द सेंट्रल एशिया साउथ, ओके साउथ यूरोप एंड एशिया, साउथ यूरोप यूएसए एंड चाइना इंडिया में भी इसको कल्टिवेट करते हैं, यू नो दैट। आप ये सबके खेत में लगाया हुआ कभी गार्लिक। सो कल्टिवेटेड इन द सेंट्रल एशिया साउथ यूरोप यूएसए इंडिया, कल्टिवेटेड इन द ऑल स्टेट ऑफ इंडिया, सभी स्टेट में प्रोड्यूस करते हैं इसको एज अ स्पाइसेस एंड कॉन्डिमेंट। ये डेली के सब्जी में आपको लहसुन यूज करना है, सो इट इज कल्टिवेटेड इन द ऑल स्टेट ऑफ इंडिया। कल्टिवेशन कलेक्शन क्या है उसका, कैसे करना है कल्टिवेट, रेज कैसे करना है क्रॉप, ठीक है, रेज कैसे करना है प्रॉपरली, सॉइल कैसे होना चाहिए, ह्यूमस कितना होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में उसका कल्टीवेशन के बाद में कलेक्शन कैसे करना है, प्रिपरेशन कैसे करना है, ठीक है। मॉडरेट क्ले लॉमी सॉइल इज रिक्वायर्ड, वेल ड्रेन्ड, नीड अ कूल एंड मॉइस्ट क्लाइमेटिक कंडीशन। जहाँ पे ठंड होना चाहिए थोड़ा, वेल ड्रेन्ड सॉइल, जहाँ पे वाटर लॉगिंग नहीं होना चाहिए। ड्यूरिंग मैच्योरिटी ड्राई कंडीशन शुड बी देयर। इट इज कल्टिवेटेड, कल्टिवेशन इज डन बाय प्लांटिंग द बल्ब्स, ओके, जनरली इन द मंथ ऑफ सेप्टेम्बर। तो इसमें क्या होता है कि वी हैव टू रेज दिस बाय, जो लसणाच्या पाकळ्या असतात तेच तुम्हाला टाकावं लागतात, त्याच्यामधनच तुम्हाला ते। कल्टिवेशन इज डन बाय प्लांटिंग द बल्ब जनरली इन द मंथ ऑफ सप्टेंबर ऑक्टोबर। इट इज कल्टिवेटेड एज अ अल्टरनेट क्रॉप विद द मेनी अदर वेजिटेबल्स। बाकी जो वेजिटेबल्स का ले रहे हो आप क्रॉप, उसके साथ में ही एज अ अल्टरनेट क्रॉप एज अ प्रोड्यूस करते हैं। ओके, केमिकल कॉन्स्टेंट क्या है उसमें, 29% क्या है कार्बोहाइड्रेट, 56% क्या है प्रोटीन, दैट इज अल्बुमिन, ओके, 0.0621% वोलेटाइल ऑयल। तो सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट होता है उसमें, कुछ प्रोटीन भी होता है 56% एंड वोलेटाइल ऑयल इज प्रेजेंट इन द 0.05 और 0.5 to 0.1%, 0.05 to 1%। नाउ वोलेटाइल ऑयल कंसिस्ट ऑफ क्या है उसमें, वोलेटाइल ऑयल में एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड। वोलेटाइल ऑयल ऑफ यूर गार्लिक कंसिस्ट ऑफ एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड, डाइएलाइल डाइसल्फाइड, देन एलाइन, एलाइन इज नथिंग बट द एस एलाइल सिस्टीन सल्फोक्साइड। तो प्रोपोर्शन आता है
allyl. Allyl is in the S allyl, cysteine sulfoxide and allicin. Okay, these are the chemical constituent. याद रखो इसमें क्या है, allyl propyl disulfide, diallyl disulfide, allyl, allyl मतलब S allyl, cysteine sulfoxide, then allicin. These are the active components of volatile oil present in the garlic. Allicin क्या है, allicin is nothing but the yellow liquid responsible for the odor of garlic. तो garlic का एक pungent smell आता है, that is because of the allicin. Allicin is a yellow colored liquid responsible for the odor of garlic. Uses क्या है इसके, again carminative, then aphrodisiac. Carminative मतलब क्या, that will remove a carminative मतलब that will increase the digestion. Carminative, then aphrodisiac. Aphrodisiac means it is known as a sex stimulant. It will increase the male hormones in the body. So carminative, aphrodisiac, expectorant, stimulant, then disinfectant used in the treatment of pulmonary condition, used in the condiment, जो मसाले होते हैं उसमें use करते हैं. Oil of garlic is used as anthelmintic, rubefacient. Fresh garlic is used against the amoebic dysentery, also used in the blood pressure. Garlic how blood pressure कम करो. So these are the uses of garlic. Now next one is nothing but the tulsi. Tulsi तो आपको सब में देखा ही होगा. Tulsi क्या होता है, तुलसी का पौधा आपके घर के सामने होता है सब कुछ. So it is nothing but the, what are the synonyms, sacred basil, holy basil. Okay, sacred मतलब ये, sacred मतलब क्या है, पवित्र. Sacred, holy भी मतलब वही पवित्र. Okay, sacred basil, holy basil, synonym पूछता है एग्जाम में. Sacred basil, holy basil, okay, that is tulsi. So biological source क्या है, dried leaves of osimum sanctum, family Labidi. तो तुलसी का फैमिली लेबिडी होता है, प्लांट का नाम है ओसिमम सैंक्टम. ड्राइड लीव्स ऑफ ओसिमम सैंक्टम, फैमिली लेबिडी. सो इट इज अ हर्बेसियस एंड मच ब्रांच एनुअल प्लांट. हर्बेसियस मतलब ये हर्ब जैसे दिखता है, ये बड़ा वाला प्लांट नहीं होता है, ये क्या है, पौधा होता है, ये झाड़ नहीं होता. झाड़ क्या होता है कि सिनेमन एक झाड़ है, ये पौधा होता है. सो हर्बेसियस मच ब्रांच एनुअल प्लांट फाउंड इन द थ्रू आउट द इंडिया, ये पूरे इंडिया में मिलता है. Sacred to Hindus और हिंदू कल्चर, जो हिंदू होते हैं उसमें, मतलब जो अपन लोग होते हैं उसमें ये सब क्या है, सेक्रेट प्लांट है. कॉमनली कल्टिवेटेड इन द gardens एंड also grounds near temple. It is cultivated commercially for its volatile oil. Commercially भी उसका cultivation करते हैं for volatile oils. तो chemical constituent क्या है उसमें, तुलसी leaves consists of a yellow, bright yellow colored pleasant volatile oil, that is 0.12-0.9% volatile oil. तो उसमें क्या है volatile oil components, so volatile oil contains 70% eugenol, 3% carvacrol, 20% eugenol, methyl ether and carvapyrin. तो main component क्या है तुलसी oil का, eugenol. 70% क्या है इसमें, eugenol, उसमें carvacrol भी होता है, यूजुअल मिथाइल ईथर पे होता है. आई विल कॉल यू बैक, आई एम इन लेक्चर, ठीक है, मैं लेक्चर में हूँ, मैं आपको बात. सो 70% यूजुअल होता है इसमें, यूजुअल क्वेश्चन आ चुका है. यूजुअल इज अ चीप कॉन्स्टेंट ऑफ फॉलोइंग, तो तुलसी में सबसे ज्यादा यूजुअल होता है. देन यूजुअल कार्वेकॉल 20% यूजुअल मिथाइल ईथर एंड कार्योमाइलिन. तुलसी आल्सो कंसिस्ट ऑफ सम अल्कलॉइड्स, टैनिंस, ग्लाइकोस, विटामिन सी आल्सो, ओनियंस. यूजेस क्या है उसके, इट इज एंटीबैक्टीरियल, इंसेक्टिसाइडल, स्टिमुलेंट, एरोमेटिक, एंटीकेटेरियल, स्पाज्मोलाइटिक, डायफोरेटिक. इट इज यूज्ड एज अ, इट इज अ गुड इम्यूनोमॉड्यूलेटरी एजेंट. इट इज यूज्ड आल्सो इन ट्रीटमेंट ऑफ ईयर एक, कान दुख रहा है तो उसके में ट्रीटमेंट भी यूज करते हैं. सो आजकल तो बहुत है तुलसी ऑयल, तुलसी का दो ड्रॉप. नाउ नेक्स्ट वन इज अ ब्लैक पेपर. ब्लैक पेपर मतलब काली मिरी. ब्लैक पेपर मतलब क्या, काली मिरी. पेपर और काली मिर्च और गोल मिर्च, गोल मिर्च और काली मिर्च और पेपर मिर्च. ड्राइड अनराइप फ्रूट्स ऑफ पाइपर निग्रम, फैमिली पाइपरेसी. पाइपर निग्रम फैमिली पाइपरेसी, कल्टीवेटेड इन द साउथ इंडिया, इंडोनेशिया, ब्राजील, मलेशिया, श्रीलंका, ये सब इसमें कल्टीवेशन. कलेक्शन, रेनफॉल चाहिए इसको 250 सेंटीमीटर. रेड लॉमी सॉइल चाहिए, सॉइल रिच इन द ह्यूमस. सैंडी लोम सॉइल चाहिए. Cultivated by propagation of cuttings or by sowing the seeds. मतलब ये प्लांट का
जो स्टेम है उसको यूज करो या फिर सीड्स यूज करो। नाउ प्लांट स्टार्ट बियरिंग ए फ्रूट्स आफ्टर 6 to 7 ईयर्स ऑफ प्लांटिंग एंड सर्वाइव अप टू 60 ईयर्स, 60 साल तक जिंदा रहता है पेड़। पोलू एंड वेल्ट दे आर नथिंग बट द डिसीज ऑफ प्लांट। माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टर क्या है, एपिडर्मिस फॉलोड बाय थिन वॉल पैरेन्काइमेटस लाइपोडर्मिस तक, ये छोड़ो इसका। माइक्रोस्कोपिक इस केमिकल कांस्टेंट क्या है, अल्कलॉइड रहेगा इसमें पाइपरिन, क्या रहेगा अल्कलॉइड। सो अल्कलॉइड प्रेजेंट इन द पाइपर, ओके पाइपरिन केमिकल कांस्टेंट देखो, अल्कलॉइड इसमें पाइपरिन 5 to 9%, पाइपरिडिन वोलेटाइल ऑयल इज आल्सो देयर 1 to 5%, 2.5%, पंजेंट रेजिन वोलेटाइल ऑयल जो है दैट मेनली कंसिस्ट ऑफ दिस टू, यल फिलेंड्रिन एंड कैरोफाइलिन, यल फिलेंड्रिन एंड कैरोफाइलिन उसमें वोलेटाइल ऑयल का ये कंपोनेंट है। तो अल्कलॉइड्स भी होता है इसमें पाइपरिन नाम का ब्लैक पेपर में, उसके बाद में वोलेटाइल ऑयल होता है इसमें, तो दैट इज द नथिंग बट द यल फिलेंड्रिन एंड कैरोफाइलिन। सो यूजेस क्या है, एरोमेटिक स्टिमुलेंट्स टू मैच कार्बोनेट सब्स्टिट्यूएंट्स एंड एडल्टेंट्स। सो इट इज सब्स्टिट्यूट विद दिस प्लांट। जो ओरिजिनल प्लांट होता है वो पाइपर निग्रम पाइपरेसी, ठीक है, ओरिजिनल प्लांट क्या है पाइपर निग्रम, दैट इज सब्स्टिट्यूटेड विद दिस से देयर आर फोर सब्स्टेंस। फर्स्ट होता है आपका पाइपर एटेनुम एटम, पाइटेनु एटम, पाइपर एटेनु एटम फाउंड इन द विशाखापट्टनम ऑफ आंध्र प्रदेश मदुराई एंड तिरुनेलवेली, एक सब्स्टिट्यूट है उसका पाइपर एटेनु एटम। एंड पाइपर ब्रासिस्टा सीएम, पाइपर ब्रासिस्टा सम, ब्रासिस्टा कम या ब्रासिस्टा सम फाउंड इन द तिरुनेलवेली एंड नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु। देन पाइपर लॉन्गम, सो अवेलेबल इन द तमिलनाडु आंध्र प्रदेश केरला स्टेट, इट इज ऑल्सो नोन एज अ पीपल मल हिंदी। तो आजकल जो पीपर मिलता है आपको वो सब कोई पीपर लॉन्गम है, पीपल मल हिंदी, हिंदी में पीपल मल बोलते हैं उसको, पाइपर लॉन्गम। नेक्स्ट ड्रग इज नथिंग बट द आर्टिमिशिया, आर्टिमिशिया इज नथिंग बट द चाइनीज हर्ब, ऐसा आता है आर्टिमिशिया एनुआ, हर्ब का नाम है आर्टिमिशिया एनुआ। सिनोनिम क्या है, क्वियान हो स्वीट एनी हो, इसका सिनोनिम देखो क्वियान हो, क्वियान हो जो आप प्रोनाउंसिएशन है वहां देख लो, क्विन गाओ, ये चाइनीज हर्ब है इसलिए उसका नाम ऐसे, क्विन गाओ और स्वीट एनी उसका सिनोनिम है, स्वीट एनी। तो आपके दूसरा कोई स्वीट होगा लेकिन अभी इसमें स्वीट एनी है। चाइनीज ट्रेडिशनल हर्ब होता है दैट इज आर्टेमिसिया एनुआ फैमिली अस्ट्रेसी, चाइनीज ट्रेडिशनल हर्ब दैट इज आर्टेमिसिया एनुआ लिन फैमिली अस्ट्रेसी। सो इट इज एंडेमिक टू द चाइना, ग्रोज इन द वाइल्डली ग्रोज इन द यूरोप अमेरिका, आल्सो कल्टिवेटेड इन द वियतनाम चाइना ईरान तुर्की ऑस्ट्रेलिया, कल्टिवेटेड इन द एक्सपेरिमेंट कल्टिवेटेड एज ए एक्सपेरिमेंटल बेसिस इन द गुजरात जम्मू कश्मीर उत्तर प्रदेश हिमाचल प्रदेश कर्नाटक। नाउ माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टर क्या है, आइसोबाइलेटरल टाइप ऑफ लीव होता है, देर आर टू टाइप ऑफ लीव, एक होता है आइसोबाइलेटरल लीव, एक होता है डॉर्सीवेंट्रल लीव। दो टाइप का लीफ होता है, डॉर्सीवेंट्रल लीफ होता है और एक आइसोबाइलेटरल होता है। तो डॉर्सीवेंट्रल जो है उसमें जो लोअर एपिडर्मिस है उसमें ही सिर्फ स्टोमेटा होता है, जो आइसोबाइलेटरल होता है उसमें दोनों भी साइड में स्टोमेटा होता है। इन केस ऑफ आइसोबाइलेटरल लीव स्टोमेटा आर प्रेजेंट इन द बोथ एपिडर्मिस अपर एज वेल एज लोअर एपिडर्मिस, इन केस ऑफ डॉर्सीवेंट्रल लीव ओनली लोअर एपिडर्मिस कंसिस्ट ऑफ अबंडेंस ऑफ स्टोमेटा। इसमें क्या रहेगा, अनोमोसाइटिक स्टोमेटा रहेगा, ग्लैंडुलर ट्राइकोम रहेगा, टी शेप्ड कवरिंग ट्राइकोम्स, ठीक है क्वेश्चन आ चुका है। आर्टिमिशिया एनुआ में कौन सा ट्राइकोम होता है, टी शेप्ड कवरिंग ट्राइकोम, टी शेप्ड कवरिंग ट्राइकोम, और ये कवरिंग ट्राइकोम जो होता है टी शेप्ड और एक प्लांट में होता है उसका नाम है पायरेथ्रम। टी शेप्ड कवरिंग ट्राइकोम्स आर प्रेजेंट इन द आर्टिमिसिन आर्टिमिशिया एनुआ एंड पायरेथ्रम, तो ये याद रखो क्वेश्चन आता है। केमिकल कॉन्स्टेंट क्या है, आउट ऑफ 7 स्पीसीज ऑफ आर्टिमिशिया आर्टिमिशिया एनुआ आर्टिमिशिया एनुआ कंसिस्ट ऑफ वन कंपाउंड नोन एज आर्टिमिसिन देन डी ऑक्सी आर्टिमिसिन। सो आर्टिमिसिन जो है, डी ऑक्सी आर्टिमिसिन जो है, दीज आर नथिंग बट द सेस्क्विटर्पिन लैक्टोन परोक्साइड लिंकेज, सेस्क्विटर्पिन लैक्टोन विद परोक्साइड लिंकेज। अमाइरिन इज आल्सो देयर, लुटिलोइन इज आल्सो देयर, बीटा सिट्रोस्टिरोल, सिग्मा स्टिरोल, आर्टिसिनिक एसिड, आर्टिनोनिन, देन आर्टिनोनिन ए एंड बी, दे आर द अदर कंस्टिट्यूएंट। तो ये इंपॉर्टेंट प्लांट है, आर्टिमिसिन आता है उसमें से, इट इज एंटी मलेरियल ड्रग, ठीक है। यूज क्या होगा, एंटी मलेरियल इफेक्ट इज ड्यू टू रैपिड ब्लड सिजेंटिसाइडल एक्टिविटी, एंटीमिसिन क्या है एंटी मलेरियल ड्रग, इट इज अ मोस्ट पोटेंट ड्रग टू ट्रीट द सेरेब्रल मलेरिया, मोस्ट पोटेंट ड्रग टू ट्रीट सेरेब्रल मलेरिया।
Artesunate, artemether, they are the derivatives of artemisinin. Artemether has been developed by CDRI Lucknow, Central Drug Research Institute जो होता है लखनऊ में. उन्होंने क्या किया, ये आर्टिमिसिन से एक ड्रग डेवलप किया, उसको बोलते हैं आर्टिमिथर. आर्टिमिथर आर्टिसिनिक एसिड इज अ बैक्टेरिसाइडल साइटोटॉक्सिक एंड एंटी इंफ्लेमेटरी एजेंट. तो आर्टिमिसिनिक एसिड को भी एंटी बैक्टीरियल एक्टिविटी है, सेल टॉक्सिसिटी करता है, देन एंटी इंफ्लेमेटरी भी एक्टिविटी. सो आर्टिमिशिया एनोवा चाइनीज प्लांट, क्वीन गो, क्वीन हाओ, क्वीन हाओ या फिर स्वीट एनी, क्वीन हाओ और स्वीट एनी सिनोनिम से अदर को क्वीन हाओ स्वीट एनी. आर्टिमिशिया एनोवा फैमिली अल्ट्रासी, उसमें अनोमोसाइटिक स्टोमेटा होता है, टी शेप्ड कवरिंग ट्राइकोमास होता है. तो मेन कंटेंट कंटेंट क्या है, आर्टिमिसिन कंटेंट देखो, आर्टिमिसिन टी मलेरियल प्लांट. नेक्स्ट ड्रग इज अ क्लोव, क्लोव हो चुका है अपना, वी हैव सीन आई थिंक क्लोव देखा है अपन ने, फिर भी लेता हूं. सिनोनिम क्या है, कैरियोफाइलम क्लोव फ्लावर और क्लोवर्स. सोर्स क्या है, ड्राइड फ्लावर बर्ड्स ऑफ यूजेनिया कैरियोफाइलस, ड्राइड फ्लावर बर्ड्स ऑफ यूजेनिया कैरियोफाइलस. फैमिली मार्टेसी, क्वेश्चन आता है यूजेनिया कैरियोफाइलस मार्टेसी याद रखो. इट्स गॉट इट शुड कंटेन नॉट लेस देन 15% ऑफ वॉल्यूम बाय वेट क्लोव ऑयल, 15% क्लोव ऑयल पाहिजे. इट इज इंडिजिनस टू एम्ब्रोनिया मोलक्कू, इट इज इंडिया, इट इज कल्टिवेटेड इन द नीलगिरी डिस्ट्रिक्ट, इन तेनसुका हिल्स एंड कन्याकुमारी डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु. कल्टिवेशन कलेक्शन में क्या है, डीप रिच सोमी, डीप रिच लोमी सॉइल इज रिक्वायर्ड, डीप रिच लोमी सॉइल इज रिक्वायर्ड विद हाई ह्यूमस कंटेंट. वाटर लॉगिंग शुड बी अवॉइडेड, वाटर लॉगिंग मतलब पानी साचणारी जमीन नहीं पाहिजे, उथळ जमीन पाहिजे. 50 to 250 सेंटीमीटर रेनफॉल इज रिक्वायर्ड. नाउ प्रोपोगेशन इज डन बाय सीड्स, याचे सीड्स असतात, सीड्स टाकावं लागतं तुम्हाला. सीड्स ओके, पहिले तुम्हाला रोपटे तयार करायचे, रोपटे यू हॅव टू रेज द सीडलिंग्स इन द नर्सरी बेड. प्रोपोगेशन इज डन बाय सीड्स, जर्मिनेशन ऑफ सीड्स, सीड्स आर सोन इन द ऑगस्ट ऑक्टोबर इन द नर्सरी बेड. आफ्टर 6 मंथ सीडलिंग्स आर ट्रान्सप्लांटेड इन टू फील्ड अँड इट इज ग्रोन एज अ अरेकानट, इट इज ग्रोन अलॉंग विथ द अरेकानट. सुपारीच्या झाडासोबत इज याच्याला, सुपारीच्या झाडासोबत इज सुपारी की झाड के साथ मी इसको ग्रो करणार, ग्रोन विथ द अरेकानट. ओके, कोकोनट और नटमेग प्लांट, ये कोकोनट नटमेग अरेकानट जहाँ पे इसका खेती होता है उसी में ही इसको उगाते हैं. वो कहाँ पे होता है अरेकानट का खेती, कोकोनट का खेती, नटमेग का, मलबार कोस्ट ऑफ इंडिया साउथ रीजन, उसमें ही साउथ रीजन में ही ये भी प्लांट आता है क्लोव. प्लांट स्टार्ट फ्लावरिंग एट एज ऑफ 6 to 7 to 8 ईयर्स, 7 या 8 साल का होने के बाद ये प्लांट फ्लावरिंग आता है उसमें. एंड क्लोव आर जो क्लोव है फ्लावरिंग बर्ड है ना वो, सो उसको यू हैव टू कलेक्ट दैट बाय यूजिंग हैंड पिकिंग मेथड. हाथ से एक एक तोड़ना है या फिर एक एक बड़ा सा लकड़ी लेना है बाम्बू का और वो झाड़ को मारना है. वो नीचे कुछ स्प्रे करना है, जैसे पॉलीथीन शीट आपको नीचे स्प्रे करना है, स्प्रेड करना है, उसके बाद में बाम्बू से उस झाड़ को मारना है. सो ऑल द क्लोव विल बी फॉलन डाउन. माइक्रोस्कोपिक कैरेक्टर इंपॉर्टेंट है उसमें. एपिडर्मिस इज कवर्ड विद अ थिक वॉल कटिकल, लार्ज अनोमोसाइटिक स्टोमेटा आर देयर, सीजोलाइसिनस ग्लैंड्स आर देयर, उसमें वोलेटाइल ऑयल रहेगा, क्लस्टर्स ऑफ कैल्शियम ऑक्सैलेट, स्मॉल नंबर ऑफ स्टोन सेल्स, स्टार्च ग्रेन आर एब्सेंट. केमिकल कॉन्स्टेंट क्या है, 50 to 20% वोलेटाइल ऑयल रहेगा उसमें, 10 to 13% टैनिंस रहेगा, गैलोटिनिक एसिड, रेजिन, क्रोमन एंड आउट ऑफ दैट वोलेटाइल ऑयल का मेन कॉन्स्टेंट है यूजेनॉल, 70 to 90%. तो यूजेनॉल में क्लोव में आता है और आपके तुलसी के पेड़ में आता है, तो तुलसी के पेड़ में 85% यूजेनॉल होता है, यहाँ पे 90% तक यूजेनॉल आता है क्लोव. देन यूजेनॉल एसिटेट कैरियोफाइलिन केमिकल टेस्ट जो है वो छोड़, टैनिन के लिए पेरिक्लोराइड के साथ में कलर देगा. देन यूजेस क्या है उसका, डेंटल एनालिसिस, जो यूजेनॉल होता है दैट इज अ डेंटल एनालिसिस. देन कार्बोनेटिव स्टिमुलेंट, फ्लेवरिंग एजेंट, एरोमेटिक, एंटीसेप्टिक. It is used in the cigarette preparation, and this eugenol is used in the manufacturing of vanillin. ठीक है, adulteration कौन सा है, adulterant क्या है, mother clove होता है, brown clove होता है, clove stalks होता है, exhausted clove होता है. mother clove क्या है, they are dark brown ovate and ripened pods. ठीक है, जो आपका normal clove होता है that is a flower bud, but if there is a ripened fruits in the clove that is nothing but the mother clove. They are dark brown ovate ripened pods of clove. Slightly aromatic, less volatile oil content. Brown cloves मतलब क्या, expanded flower of clove tree. Volatile oil content is less.
क्लो स्टॉक्स क्या होता है, दे आर यूज टू अटेलेट द क्लो, कोई पाउडर क्लो, जो पाउडर क्लो होता है उसमें अगर क्लो स्टॉक का पाउडर मिक्स कर दे तो किसी को क्या पता चलेगा। लेकिन फार्माकोवनेस में आपको यही तो करना है कि आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सा ऑथेंटिक है कौन सा अटेलेटेड है। सो इट कैन बी आइडेंटिफाइड बाय प्रेजेंस ऑफ आइसोडायमेट्रिक स्क्लेराइट्स एंड प्रेजेंस ऑफ प्रिज्म टाइप ऑफ कैल्शियम ऑक्सलेट। ऐश वैल्यू आर ऑल्सो डिफरेंट, कंटेंट ओनली 5% ओलेटल ऑयल। एग्जॉस्टेड क्लो मतलब क्या, क्लो फ्रॉम व्हिच ओलेटल ऑयल हैज बीन रिमूव्ड बाय एक्स, दैट इज नोन एज एग्जॉस्टेड क्लोज। क्या करोगे, सिंपल एक बीकर ले लो, उसमें क्लोज डालो, जो क्लो नीचे जाएगा वो ऑथेंटिक क्लो है, जो ऊपर रहेगा फ्लोट करेगा दैट इज एग्जॉस्टेड क्लो। एग्जॉस्टेड क्लो मतलब क्लो फ्रॉम व्हिच ओलेटल ऑयल हैज बीन रिमूव्ड। क्लो प्लांट विल लुक लाइक दिस, इसमें यूजेनॉल रहेगा, क्लोरोफाइल रहेगा। अदर इंपोर्टेंट ड्रग विच कंटेन टर्पिन्स, एक शॉर्ट में ले लेंगे लास्ट स्लाइड है, अदर ड्रग्स कंटेनिंग टर्पिन्स, तो टर्पिन कंटेनिंग ड्रग कौन से बाकी, इसमें एकदम वो सिर्फ एक जस्ट मालूम होना चाहिए बाकी कुछ नहीं। सो नेम एंड सिनोनिम, बायोलॉजिकल सोर्स, एक्टिव कॉन्स्टेंट एंड यूजेस, ठीक है। सो पहला ड्रग है वेटिवर, वेटिवर इज ऑल्सो नोन एज खुश ऑयल, ठीक है। सो सोर्स क्या है उसका, वेटिवेरा जिजो मोइडिस, वेटिवेरा जिजो मीडोइस मी ओइडिस, वर्टिवेरा जिडो जिजो मायोडिस, वर्टिवेरा जिजो मायोडिस, फैमिली ग्रामिनी। सो कंसिस्ट ऑफ वेटिवोन, वेटिवोन नथिंग बट द अल्फा एंड बीटा वेटिवोन, देन वेटिवेरॉल, कीटोन एंड वेरॉल मतलब अल्कोहल, वेटिवोन मतलब कीटोन, वेरॉल मतलब अल्कोहल, ठीक है। सो ये टर्पिन्स होती है उसमें वेटिवर में, स्टिमुलेंट एरोमेटिक फ्लेवरिंग एजेंट एंड रिप्रेजेंट, दीज आर द यूजेस। नेक्स्ट वन इज द रोजमेरी, रोजमेरी इज ऑब्टेन फ्रॉम रोज मेरिनस ऑफिसिनेली, रोज रोजा मेरिनस ऑफिसिनेलिस, लैबिडी फैमिली, ओके। ओलेटाइल ऑयल होता है उसमें रेजिन होता है, बोर्नियोल होता है, उर्सुलिक एसिड होता है, ये ओलेटाइल ऑयल, रेजिन, बोर्नियोल, उर्सुलिक एसिड, कार्बोनेटिव फ्लेवरिंग एजेंट, स्टिमुलेंट एंड रुबिफिशेंट, दीज आर द यूजेस। नाउ नेक्स्ट आता है अनिस, अनिस, ओके। सो अनिस ऑयल और अनिस फ्रूट और अनिस सीड्स, सो इट इज ऑब्टेन फ्रॉम, इट इज ऑब्टेन फ्रॉम पिंपिलियाना अनिसम, पिंपिलियाना अनिसम अम्बिलिफेरी फैमिली, पिंपिलियाना अनिसम फैमिली अम्बिलिफेरी। इसमें रहेगा एनिथॉल मिथाइल चारकोल, एनिथॉल रहेगा इसमें, एनिथॉल दूसरे इसमें भी आता है आपके फिनल में आता है एनिथॉल। सो स्टिमुलेंट फ्लेवरिंग एजेंट, कार्बोनेटिव, एक्सपेक्टोरेंट एंड कॉन्डिमेंट। एंड नेक्स्ट वन इज क्यूमिन, क्यूमिन मतलब जीरा, जीरा जल जीरा जो पीते हैं ना आप पानी, क्यूमिन मतलब जीरा, इट इज ऑब्टेन फ्रॉम, इट इज अ ड्राइड सीड्स, ऑब्टेन फ्रॉम क्यूमिनम साइमिनम फैमिली अम्बिलिफेरी, क्यूमिनाल्डिहाइड अल्फा बीटा पाइनिन एंड पैलेंटिन, दे आर द कॉन्स्टिट्यूएंट्स यूज्ड एज अ स्टिमुलेंट, कार्बोनेटिव, यूज्ड इन द डायरिया एंड डिस्पेप्सिया, डिस्पेप्सिया मतलब इन प्रॉपर सिक्रेशन ऑफ एसिड। देन ग्लाउथेरिया, ऑयल ऑफ विंटरग्रीन और बेक्टुला ऑयल, इसको क्या बोलते हैं, ऑयल ऑफ विंटरग्रीन और बेक्टुला ऑयल, ग्लाउथेरिया, ओके। सोर्स क्या है उसका, ग्लाउथेरिया प्रोकुम्बेस, प्रोकुम्बेंस, ग्लूथेरिया प्रोकुम्बेंस, फैमिली इरिकेसी, ग्लूथेरीन मिथाइल सैलिसिलेट आर द कंपोनेंट्स यूज्ड इन द रूबेन रूमेटिज्म एंड वर्मिसाइड फॉर होप, ओके। एंड लास्ट स्लाइड, नेक्स्ट वन इज सिट्रोनेला, सिट्रोनेला, सिट्रोनेला इज नथिंग बट द सिम्बोपोगन नार्डस, इट इज ऑब्टेन फ्रॉम सिम्बोपोगन नार्डस, होलिडाइल ऑब्टेन फ्रॉम द प्लांट सिम्बोपोगन नार्डस ग्रामिनी फैमिली। इसमें रहेगा जेरेनॉल, जेरेनियल, देन सिट्रोनेल, जेरेनिनॉल एंड सिट्रोनेला, फ्लेवर सोप एंड मॉस्किटो रिपेलेंट। सिट्रोनेला मतलब गवतीचा, ठीक है, सिट्रोनेला मतलब काय, गवतीचा, तर गवतीचा हा पहिला असेल तुम्ही, तर गवतीचा हा जर प्लांट जर लावलं तर मच्छर येत नाही, बिकॉज इट इज अ मॉस्किटो रिपेलेंट, इज अ मॉस्किटो रिपेलेंट। देन नेक्स्ट वन इज कैम्फर, कैम्फर इज ऑब्टेन फ्रॉम सिनामोनम, ओके, सिनामोनम कैम्फोरा हम फैमिली लावरेसी, सिनामोनम कैम्फोरा फैमिली लावरेसी। कैम्फर में क्या होता है, सॉलिड सॉलिड टर्पिनॉइड होता है, सैफरॉल डी पाइनिन एस्टेलाइड डाइटर्पिन सिनियोल। देन इट इज यूज्ड फ्लेवरिंग, फ्लेवर रूबिफिशिएंट एंड काउडर इट। नेक्स्ट वन इज एजवान, एजवान सीड्स, सो कैरम कॉर्टिकम, सिनामोनम क्या है, कैरम कॉर्टिकम, इट इज ऑब्टेन फ्रॉम ट्रिची, ओके, इट इज ऑब्टेन फ्रॉम ट्रिची पेनम, प्लांट का नाम है ट्राइची, ट्राइची पेनम अमी अम्बिलिफेरी फैमिली। उसमें आता है थायमोल साइमिन
and carbine used as a antispasmodic antifungal insecticidal carminative stimulant. जो जितने भी वोलेटाइल ऑयल ऑयल कंटेनिंग वो कार्बोनेटिव स्टिमुलेंट तो रहेगी रे स्टोन इज अनंटो और अर्नोटा इट इज ऑप्टन फ्रॉम बिक्सा प्लेना फैमिली बिक्सासी इसका सब बिक्सिन बिक्सिन टर्पनेट होता है कलरिंग एजेंट फॉर एंड कॉस्टिक बिक्सिन क्या है कलरिंग एजेंट है बिक्सिन सैफ्रॉन सैफ्रॉन मीन्स केसर कहाँ पे आता है ये सिर्फ कश्मीर में आता है में सिर्फ कश्मीर में ही आता है केसर सैफ्रॉन इट इज नथिंग बट द इट इज ऑब्टेन फ्रॉम क्रोकस सटाइवा फैमिली क्या है इरिडियासी इरिडियासी इसमें आता है क्रोक्सिन एंड क्रोसेटिन एंड पाइक्रोसेटिन इट इज अ फ्लेवरिंग एजेंट एंटीस्पास्मेटिक स्टिमुलेंट इम्यूनोगॉग इम्यूनोगॉग मतलब इम्यूनिटी इंक्रीज करेगा तो कश्मीर में होता है एक कावा कश्मीर में जो चाय होता है आपका उसको बोलते हैं कावा और कावा में वो सैफ्रन डालते हैं सैफ्रन कावा पीने जाओगे तो वो 500 रुपये लेंगे आपसे सैफ्रन कावा मतलब सैफ्रन करने टी वहाँ पे अगर पीने जाओगे तो 500 रुपये लेंगे भाई मुझे नहीं मालूम मैं कभी गया नहीं लेकिन जो वीडियोज में वगैरह कहाँ पे देखा होगा मैं सैफ्रन कावा कैपेनॉइड्स और